बसीर गेमिंग पैरोडी। बसीर भाई मेरा गेम प्ले तो अच्छा है पर पता नहीं मुझे सब नुबड़ा क्यों बोलते हैं। नहीं मेरे भाई, आपका गेम प्ले एकदम टट्टी लेवल का होगा मेरे भाई, इसीलिए तुमको सब नुबड़ा बोलते हैं मेरे भाई। बसीर भाई नुबड़े आप हो। जितना स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है उतना बोल मेरे भाई। बसीर भाई एक बात बोलूं क्या? क्या? आपका नाम बसीर नहीं बसीर भाई होना चाहिए। क्या बोला बे? बसीर भाई रिकॉर्डिंग ऑन है। हाँ मेरे भाई। बसीर भाई। हाँ मेरे भाई। बसीर भाई मुझे 1 लाख डायमंड दे दो। क्या? बसीर भाई आप बहरे भाई हो क्या? 1 लाख डायमंड दे दो मुझे। 1 लाख डायमंड तो दे दूंगा मेरे भाई, पर उससे पहले ये बताओ 1 लाख में कितने जीरो होते हैं? बसीर भाई 1 लाख जीरो होते हैं मेरे भाई, इसीलिए बोलता हूँ ये पिकाचूगिरी खत्म करके पढ़ाई कर लिया करो। 1 लाख नहीं 2 लाख जीरो होते हैं। अरे बसीर भाई एक चीज मांगूंगा दे दोगे क्या? हमेशा मांगने की क्यों बात करते हो मेरे भाई? पर भाई स्क्रिप्ट में तो ऐसा ही लिखा हुआ था। अबे तेरे को जितना बोला गया उतना बोलना।